हेलो दोस्तों, आज मैं आपको कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो फाइजर कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। इस सिरप का प्रयोग सूखी खांसी, गले में खराश, सर्दी आदि के लिए किया जाता है। किसी भी दवा का प्रयोग बिना डॉक्टरी सलाह के ना करें। ये वीडियो केवल जानकारी पर्पज से बनाया गया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमें फॉलो करें और कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।